सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो अभी जा रहा हूँ घूमने। ये दो बाइक है, दोनों ड्यूक 390। एक गाली दे रहा, गाली गाली। हाँ अब ठीक है। ये चलते हैं, यहाँ से निकलते हैं, जाएगी शेर पंजाब ढाबा। पेट्रोल चलो फुली है, चलो चले। आई होप ओडी में बहुत ज़्यादा बदलाव करने की कोशिश करिए। मेरे पैर पहुँचा लो पहले पूरे। KTM गैंग, ग्लोरी गैंग, आगे वाइट पीछे और बीच में ऑरेंज पीछे वाइट, ऐसे चलने की भाई। एक ग्रीन कलर की बाइक और होती है यार। तो आ चुके हैं हम मेन रोड पे, यहाँ जा रहे हैं शेर पंजाब। KTM को ना मेरे हिसाब से ग्रीन कलर की बाइक बनानी चाहिए, ताकि आगे ऑरेंज बीच में वाइट पीछे ग्रीन, हमारा तिरंगा बन जाए। I'm rich, I'm rich, I'm rich. Hey. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body, rich. Smelling like Versace, rich. Jay-Z and Beyonce, rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body, rich. Smelling like Versace, rich. Jay-Z and Beyonce, rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. तो अभी पहुंचने वाले हम बस यहाँ पे, क्या बोलते हैं, शेर पंजाब ढाबा। मोहित भाई, हमारे मोहित भाई ग्रुप के, इनका चैनल का लिंक स्क्रीन पे आ रहा होगा, जिसके यहाँ पे लेफ्ट इधर आ रहा होगा, इधर आ रहा होगा, इधर आ रहा होगा, पता नहीं कहाँ पे आ रहा होगा, मगर आज जरूर आएगा। सब्सक्राइब कर देना जाके, बड़े मस्त मीम डाल के बड़े अच्छे व्लॉग बनाते हैं, एक बार जरूर देखना। नीचे लिख देना सेंड बाय टोटल रीपर। तो बाइक का भी एवरेज दे रही है 23.2 की। वाओ, इतनी एवरेज देती नहीं ड्यूक, फिर भी दे रही है। 6222 किलोमीटर चली है ड्यूक मेरी। यहाँ पे तो होगी रेड लाइट, हमें तो रुकना पड़ेगा। मेरे लिए रुक जाना आगे रे, छोड़े रे मेरे को छोड़ गए, मैं अकेला हो जाऊंगा। तो ढाबा पहुंच चुके हैं। हमारे ग्रुप के बंदे कहाँ पे हैं सारे, दिख नहीं रहे मेरे को। कहाँ पे लगाऊं मैं इसको? तो राघव की है, राघव व्लॉग्स की बाइक। ओह माय गॉड। तो सैम भाई व्हीली मारने वाले हैं अभी, आइए। वो आते हैं और व्हीली मारेंगे। तो आ रहे हैं, नहीं लगी। भाई ने कान फाड़ दिए। अच्छा होगा वीडियो बन रही है। एक और बार ऐसे करके, एक बार मेरी भी चल रही है रिकॉर्डिंग, ठीक है। ये देखो कैसी गंदी हरकतें करता है यार ये इंसान। तो अब यहाँ से निकल रहे हैं, चलो चलिए मितवा।
आदत हो गया, पूरा रिकॉर्ड हुआ है। ओ पूरी रिकॉर्ड करी फील सारी, ऐड करोगे तभी तो आएगी। ठीक है, आप इधर जा रहे हो? ओके बाय फ्रेंड्स, बाय बाय। चलो चलो, तो अब जा रहे हैं घर की तरफ। मुझे आए इतने दिनों बाद मैं ढाबे में आया था, और वैसे भी ब्लॉग इतने दिनों बाद ही करा है। तो आपके हिसाब से तो इतने दिनों बाद नहीं हुआ होगा, बट मेरे हिसाब से बहुत दिनों बाद हुआ है। आई होप ऑडियो बड़ा परेशान कर रखा है मेरे को इसकी ऑडियो ने। ये क्या हो रखा है इनकी बाइक में, है छेद हो रखा है। आज थक भी गया थोड़ा बहुत, खा लिया, लेट भी हो रहा घर जाने को थोड़ा। सुबह 8:30 का निकला हूँ मैं, और पिल्लों को हटा के बहुत बड़ी गलती कर दी मैंने। मेरे को बार बार मेरे कितने मैसेजेस आ रहे हैं, कितने, अब तक किसी ने नहीं किया मेरे को। तो चलिए मैं व्लॉग को यही पेंड करता हूँ। So that's pretty much it for this video. Thank you so much for watching. Hit the like button if you enjoyed. Don't forget to subscribe. This is Chaudhary signing out, and I'll see you in the next one.